तो हम बनाने जा रहे हैं मुंबई का केमस परंग सुंदरी गुवावा जोस तो उसके लिए हमें चीए बिग साइज की गुवावा जिनको हमने वाश कर लिया है तो सबसे पहले हम करेंगे गुवावा को उपर से कैप उतार लेंगे इस तरीके से और फिर इसमें हमें एक हॉल बनाना है इसमें इसपेस बनाने के लिए हम तिलर यूज़ करेंगे तिलर की मिडल में अशेटन डालते वे राउंड करते वे इसमें हम इसको गवाबा को जो है इस पीस बना लेंगे गवाबा में और जो हम निकाल रहे हैं इसको हम गिराएंगे नहीं बिलकुल भी इसी तरीके से हम पूरा खाली कर लेते हैं तो सारा हमने अंदर से पील करके निकाल लिया है और एक तरह से कप का शेप दे दिया है इसको अब इसको हम मिक्सर जार में एड़ करेंगे इसमें एड़ करेंगे एक ओडिंग टेस्ट यूज कर सकते हैं आप शुगर एड़ करूंगी यहां पर टू इस्पून ब्लैक सोल्ट वन पिंच भुनावा जीरा हाप स्पून और कुछ लिप्स हम पोदिनी की मिंक लिफ यूज करेंगे थोड़ा सा हम चिल्ड वाटर या आइस क्यूब एड़ करेंगे तो इन सबको अब हम बारिक पेस्ट बना लेते हैं तो मिक्सर में हमने पीस लिया है इसको अब हम एक बाउल में स्टेनर लगा के स्टेनर की हल्प से छान लेंगे स्टेनर की हल्प से हम इसे छान लेते हैं जिससे इसमें जो सीड होंगे वह उपर आ जाएंगे तो छानने के बादे हमारे जब गुवाबा जूस तेयार है तो अब हमारे बारी आती है गुवाबा को डेकोरेट करने की तो इसको इस्वाइसी और टेंगी बनाने के लिए हम ह्यूस करेंगे तो प्लेट में हम थोड़ी से एड़ करेंगे रैड कास्तनी दिवाल मेंच ब्लैक सॉल्ट शूगर पावडर बुनावा जीरा और इसको हम फिंगर की हल्ट से मिक्स कर लेता है तो मिक्स होने के बाद में गुवाबा का जो बॉडर है उसको हम स्पाइसी सॉल्टी एड स्वीटनेस देने के लिए डेकोरेट करेंगे इस तरह से और थोड़ा से हम स्प्रिंगल करेंगे अंदर की साइड इस तरह से अब हम इसमें फिल करेंगे गुवाबा जूस पूरा हम गुवाबा जूस से इसको फिल कर देंगे तो तयार है हमारा मुंबाई का फेमस परम सुंदरी गुवाबा जूस तो हैना बहुत ही इसी इसकी फाइनल टच हमने दिया है मेंट लिफ्ट से गानिशिंग करके और पर रेड चीली पाउडर दे देता है कैसी बनी यह ऐसे भी बना कि मुझी कमेंट के जरी जरूर बताइए अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए आगे शेयर कीजिए अपरे फ्रेंड फेमेनी में अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो याप नए हो मेरे चैन झाल कि मेरे चैनल करिम तक मेरे चैनल को सब सब्सक्राइए वalu कि मेरे चैनल कि यह हो यदिए पर काउडर चैनल को सब्सक्राइब तक मेरे चैनल में पन्हें ग compon caveat आप पाराण करतां